अस्सलाम वालेकुम। वीवर उम्मीद है सब अल्लाह के फजल करम से खैरियत से होंगे। ये देखें माशाल्लाह 4 बकरे हैं। ये एक काला चीना और ये लाल और ये मक्खी चीना और ये काला खड़े हैं। ये फार सेल हैं 2023 की कुर्बानी के लिए। खस्सी बकरे हैं और धुंधे बकरे हैं। ताई खूबसूरत है माशाल्लाह। ये देखें कोई बीमार नहीं है, अलर्ट बकरे हैं सब। ये देखें माशाल्लाह बहुत खूबसूरत बकरे हैं। ये देखें माशाल्लाह कद काठ भी देखें, जान भी देखें इनकी। ये देखें आपको बैक साइड से भी दिखाते हैं। माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत बकरे हैं मक्खी चीने। ये काला चीना बकरा है और ये मक्खी चीना बैठा है माशाल्लाह। ये देखें ये खड़ा हो रहा है। ये 2023 की कुर्बानी के लिए माशाल्लाह बहुत खूबसूरत बकरा है। ये खीरा बच्चा खड़ा है। ये जो है ये भी धुंधा है और वो भी ब्लैक भी धुंधा था और ये ब्लैक भी धुंधा है, ब्लैक चीना ये भी धुंधा बैठा है। और ये खसी नहीं है, अनर बकरा है। ये खीरा बच्चा जो है। इन चारों बकरों की डिमांड की जा रही है 2.5 लाख रुपए। जिस भाई ने लेने हो तो वो कांटेक्ट कर सकते हैं। वकील भाई का नंबर है 0302 65 84 170। ये देखें माशाल्लाह बहुत खूबसूरत बकरे हैं। इन्होंने 4 ही बकरे निकाले हैं फार सेल के लिए। ये खीरा बच्चा